नाज़र देखे हैं आज नेपाल के अंदर पूरी दुनिया ने। मेरे नाजरीन, एक सेकंड पहले हो गई, ये तिब्बत का मुकाम है और 13 माह पहले नेपाल के अंदर इसी मुकाम के ऊपर कुछ इसी टाइप का मेरे नाजरीन वार्निंग दी थी कुदरत ने। और कुदरत चाहे तो क्या से क्या कर सकती है, ये आपने वेनेजुएला में भी देखा, फिलिपाइन के अंदर भी देखा। और आज सुबह 6 बजे नेपाल के अंदर तिब्बत के मुकाम पर पानी आता है, अपने साथ सब कुछ बहा के ले जाता है। आप मनाजर अपनी स्क्रीन के ऊपर देख रहे हैं, ये नेपाल के मनाजर हैं। और मेरे नाजरीन, आज से 13 माह पहले जब ये इस तरह का कुछ इंसिडेंट हुआ था तो गवर्नमेंट ने इसके ऊपर एक्शन लिया था, लेकिन वो सारा फाइलों के अंदर रह गया, वो सारा बातों की हद तक रह गया। फिर भी जब ये पानी वहां से आया तो किसी ने रोका नहीं कि इस तरह का वाकया यहां पर हो सकता है। वहां पर सैकड़ों की तादाद में लोगों की मौजूदगी वहां पर उस वक्त थी जब ये सब कुछ हुआ। और एक मतलब के 1-2 सेकंड्स के अंदर पूरी वहां पर जो आबादी थी, पूरे लोग थे, जो पूरा जो स्ट्रक्चर था वो लुकमाए अजल बन गया। मेरे नाजरीन, ये कुदरत है। कुदरत ने आपको बताया है कि वो एक सेकंड के अंदर क्या से क्या कर सकती है। कुदरत ने ये जो मेला सजाया है वो इस मेले को उजाड़ने का भी भाईजान पूरी सलाहियत। रोडमा पुगेर माथि यार, छिटो भाग है। बाउन्ड नभएको त बुझेको मिसिनले लगिदियो यार। पाइप सब भत्क्यो यार। त्यो माथिको बाटोमा पुग्यो। मिसिनले नै हाल्छ। बोलेर गयो।
दाइ बिस्तारै दाइ बिस्तारै बिस्तारै आउनु माथि बिस्तारै बिस्तारै आउनु बिस्तारै बिस्तारै आउनु यता आउनु हेर्नुहोस् त त्यहाँ छाल ल माथि केही छैन ढुङ्गे बजार पुरै डुबेको छ हेर्नुहोस् त्रिशुलीको अवस्था हेर्नुहोस् त्रिशुलीको पहाड हाउसबाट केही छैन पहाड हाउस पनि सबै सक्यो Udah mati.